Hello students, how are you all? I hope you all are doing really well. So students, today we are going to start chapter name Amazing Birds. Okay? Identify the pictures and name them with the help of the given clues. पिक्चर को आइडेंटिफाई करेंगे और गिवन क्लूज के हिसाब से उसे फिल करेंगे क्लू बॉक्स से आंसर्स देख के. ओके. इट इज़ द मोस्ट डेंजरस ऑफ ऑल बर्ड. इट किक्स इट विक्टिम कॉज मैसिव ब्लीडिंग. सो ये एक मोस्ट डेंजरस बर्ड है और इसकी किक जो है ना किसी भी विक्टिम को वो बहुत ब्लीडिंग करा सकती है. मतलब ब्लीडिंग मतलब खून बहुत बहा सकती है उसका. तो इसे कहते हैं कैसोवरी. इस बर्ड को कहते हैं कैसोवरी बर्ड. ओके ओके. सो हम थे नंबर 2 पे. इट इज़ द रेयरेस्ट एंड ऑल्सो वन ऑफ द हेवीएस्ट बर्ड ऑफ प्रे. सो एक तो ये रेयरेस्ट है और सबसे हैवी बर्ड है. ठीक है. इसका नाम है इंडियन कॉन्डोर. ओके. Now number 3, it is the tallest flying bird. An adult male can stand to a height of almost 6 feet. So ये tallest flying bird है और इसका जो मेल है adult male अगर खड़ा हो जाता है तो वो 6 feet की उसकी हाइट होती है. So ये है सारस क्रेन. ओके. सारस क्रेन. Number 4, this bird has the longest wind span between 8 feet to 11 feet. इसका सबसे लॉन्गेस्ट विंड स्पैन है जो 8 फीट से 11 फीट के बीच में रहता है और इस बर्ड का नाम है एल्बाट्रॉस. एल्बाट्रॉस. ओके. नंबर 5, इट कैन स्टे आउट ऑन द सी ईदर सोरिंग और फ्लोटिंग ऑन द वाटर फॉर 3 to 10 years. ओके. सो ये विदाउट स्टे आउट ऑन सी बिना देखे भी कई सालों तक बाहर रह सकती है. पानी पे फ्लोट करके रह सकती है. ज़रूरी नहीं है कि उड़े. ठीक है. और 3 से 10 साल तक काफ़ी लंबा स्पैन है जो ये फ्लोट करके भी गुजार सकती है पानी के ऊपर. और इस बर्ड का नाम है सूटी टर्न. सूटी टर्न. नंबर 6, इट इज़ द स्ट्रॉन्गेस्ट बर्ड ऑफ प्रे it is capable of hunting and killing. ये स्ट्रॉन्गेस्ट बर्ड है. ठीक है. और केपेबल है हंटिंग और किलिंग के लिए. इसको कहते हैं हार्पी ईगल. हार्पी ईगल. नाउ फैक्ट्स 5, हमिंग बर्ड इज द स्मॉलेस्ट बर्ड दैट मेजर 3 to 4 inches. हमिंग बर्ड एक स्मॉलेस्ट बर्ड है जो 3 से 4 इंचेस की होती है सिर्फ. ओके. सो यहाँ हमने बहुत सारी बर्ड्स के बारे में जाना. कौन सी बहुत डेंजरस बर्ड है, कौन सी हेवीएस्ट बर्ड है, किसका वाइड स्पेन बहुत ज़्यादा है ना. और इसमें कौन से ऐसे बर्ड्स हैं जो टॉलेस्ट भी हैं अगर वो खड़े हो जाए नॉर्मली तो भी. सो आपने होपफुली इन डिफरेंट बर्ड्स के बारे में बहुत अच्छे से समझ लिया होगा. इनके बारे में कुछ नई जानकारी मिली है आपको यहाँ पर और अब इसका रिवीजन आप खुद से करेंगे.